भाई जंगल में अकेला घूम रहा है बालक तो यार। गिर गया अंडा मुंह में सीधा। अंडे मिल गए भाई साहब, अंडे मिल गए। अब खाने का प्रोग्राम तो हो गया आज का। कोल्ड ड्रिंक भी सारा कुछ वहीं रखा था यार। अरे, बनाने का जुगाड़ है, अंडा बनेगा इसी में। ओहो लग रहा है नेक्स्ट लेवल भाई। भाई वीडियो देखते रहो तो सब्सक्राइब भी कर दिया करो यार, आगे भी बढ़ा लो, बढ़ा दो।